हेलो गाइस, देखिए हम यहाँ पर आए हैं। हम लोग देखिए पार्टी करने के लिए, चिकन बनाने के लिए। देखिए, और ये है हमारे प्यारे भोकरा जी, देखिए। और ये है चंदन, दोनों चंदन साथ में ही है। और ये देखिए, और मीट ये है, देखिए खाली ये झूठो प्याज काट रहा है। बनाने वाला कोई नहीं है। सबको और मस्ती ये लोग कर रहा है। सबको मस्ती कर रहा है। देखिए, फोन ये बोल रहा बनाएगा। देखियो ये जाए तो फोन चला ये रील्स देख रहा है अभी। सीख रहे हैं, यूट्यूब से बनाएंगे। और ये प्याज काट रहा आज है। यूट्यूब से सीख के बनाएंगे। एक पुड़िया खा रहा है, कोई बनाने वाला है नहीं। हम क्या कर सकते हैं? हागने गया और एक बाथरूम करने गया है। ठीक है, फेसबुक को लेके दी चोरी। हागने बोल दला पे तो इसी तरह से सपोर्ट करते रहिएगा। मिलते कैसे हैं नेक्स्ट बनाएंगे? वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद दोस्तों। चला तो हम धोल हल्का सा रिमिक्स गाना लगा।